अस्सलामुअलैकुम। ये हमारे पास शेवरलेट सिल्वराडो है। इसमें क्या प्रॉब्लम है, गाड़ी यहाँ पे स्टार्ट नहीं हो रही। तो यहाँ पे मैं स्विच लगाता हूँ, लाइट वगैरह आ रही है, लेकिन गाड़ी हमारी यहाँ पे स्टार्ट है नहीं हो रही। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को सेल्फ लगा के दिखाता हूँ। और इसमें जो सी चेक लाइट वगैरह भी यहाँ पे शो नहीं हो रही। जो चेक लाइट यहाँ पे आती है, चेक लाइट यहाँ पे नहीं आ रही है। यह भी हम लोग चेक करेंगे कि गाड़ी में क्या प्रॉब्लम है। यहाँ पे मैं सेल्फ लगाता हूँ, गाड़ी में सेल्फ भी नहीं लग रहा, नो क्रैंक नो स्टार्ट। और चेक लाइट भी यहाँ पे नहीं है। तो यह भी हम लोग चेक करेंगे और फिर देखते हैं हमारी गाड़ी यहाँ पे ओके होती है या नहीं। तो हम लोगों ने अपनी गाड़ी के यहाँ पे फ्यूज़ चेक किए हैं। तो फ्यूज़ हमारे यहाँ पे 2 फ्यूज़ इस गाड़ी में यानी कि जले हुए हैं। तो यह भी हम लोगों ने लगाए हैं, लेकिन ये दोबारा यहाँ पे फ्यूज़ यानी कि जल गए हैं। इसकी वायर वगैरह शॉर्ट है, ये भी चेक करेंगे। तो फाइनली हम लोगों को फॉल्ट यहाँ पे मिल चुका है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, ये वायर वगैरह यहाँ पे जली हुई है। ये वायर बिल्कुल एग्जॉस्ट के ऊपर थी और यहाँ पे ये वायर शॉर्ट कर रही थी, बॉडी के साथ यहाँ पे टच थी। तो ये भी हम लोगों को फॉल्ट मिला है, इस एग्जॉस्ट के साथ ये वायर जो सी थी यहाँ पे टच। तो इस दूसरी साइड पे मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। यहाँ पे ये आप लोग देख सकते हो, ऑक्सीजन सेंसर की जो सी वायर है वो भी यहाँ पे शॉर्ट कर रही है। यहाँ पे ये आप लोग देख सकते हो, इसकी वायरिंग यहाँ पे ख़राब हुई पड़ी है। तो इसमें वायरिंग में काफ़ी प्रॉब्लम है। ये अभी हम लोग इसको सही करेंगे और उसके बाद हम लोग गाड़ी को चेक करेंगे। इंशाल्लाह हमारी गाड़ी यहाँ पे सही हो जाएगी, क्योंकि ये वायर आपस में यहाँ पे शॉर्टेज कर रही थी, जिसकी वजह से हमारा इसका फ्यूज़ था वो यहाँ पे जल जाता था और कंप्यूटर का करंट यहाँ पे बंद हो जाता था। तो इसको हम लोग यहाँ पे सही करेंगे और फिर बाद में गाड़ी को चेक करेंगे। इंशाल्लाह हमारी गाड़ी यहाँ पे सही हो जाएगी। तो आप लोग ये अभी हम लोगों ने गाड़ी को क्लियर किया है। यहाँ पे अभी सेल्फ लगा के चेक करेंगे गाड़ी को। अभी आप लोग देख सकते हो, चेक लाइट वगैरह भी यहाँ पे आ चुकी है और अभी गाड़ी को यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। गाड़ी हमारी यहाँ पे स्टार्ट हो चुकी है। हमारा जो सा फॉल्ट था वो यहाँ पे क्लियर हो चुका है। हमारी गाड़ी भी यहाँ पे बिल्कुल सही स्टार्ट हो चुकी है। अभी यहाँ पे दोबारा मैं सेल्फ लगाता हूँ बंद करके। हमारी गाड़ी यहाँ पे बिल्कुल सही स्टार्ट हो चुकी है। हमारा जो सा फॉल्ट था वो यहाँ पे क्लियर हो चुका है। हमारी गाड़ी यहाँ पे बिल्कुल ओके हो चुकी है।